तो यहाँ पर आप टाइप सी का पोर्ट वगैरह भी देख सकते हैं। ओवरऑल जो क्वालिटी है यहाँ पर अमेजोन ब्रांड की वो ज़्यादा अच्छी लग रही है। बट यहाँ पे जो अमेजोन केबल आप देख सकते हैं, इसकी जो ब्रेडिंग है वो ज़्यादा रिजिड लग रही है देखने में। आप देख सकते हैं, सब थिकनेस वगैरह भी है। सो वेलकम बैक टू चैनल गाइस, मैं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं टेक्नो टीवी। यहाँ पर मेरे पास देखिए 2 चार्जिंग केबल है, दोनों ही टाइप सी है। एंड यहाँ पर जो राइट में हो अमेजोन का सोलिमो ब्रांड का है टाइप सी केबल 1 मीटर का। यहाँ पर जो मेरे पास लेफ्ट में हुआ है फ्लिक्स का टाइप सी केबल। एंड बात करें दोनों की वारंटी को रखिए तो यहाँ पर फ्लिक्स में मिलता है आपको 200 डेज़ का वारंटी, अमेजोन में मिलता है आपको यहाँ पर 6 मंथ की वारंटी। बात करते हैं यहाँ पर पहले अमेजोन की, तो इसकी जो पैकेजिंग कुछ इस तरह में मिलती है। बैक साइड में इसके डिटेल्स हो रहा है। यहाँ पे इसकी प्राइसिंग है जो है 599, बट मैंने इसको सिर्फ 69 रुपीज़ में परचेस किया था अमेजोन से। वहीं पर बात करें फ्लिक्स की, तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह में फ्लिक्स का केबल मिलता है। बात करें दोनों ही केबल की, यहाँ पर इसका जो यूएसबी पोर्ट है आप देख सकते हैं, जो अमेजोन का है सोलिमो ब्रांड का वो ज़्यादा अच्छा है एज कम्पेयर टू फ्लिक्स। तो यहाँ पर आप टाइप सी का पोर्ट वगैरह भी देख सकते हैं। ओवरऑल जो क्वालिटी है अमेजोन ब्रांड की वो ज़्यादा अच्छी लग रही है। बात करते हैं दोनों की लेंथ वगैरह की, तो दोनों ही 1 मीटर्स के आप यहाँ पे देख सकते हो। दोनों ही केबल की जो लेंथ वगैरह है पूरी सिमिलर है, दोनों 1 मीटर्स के रेंज में आते हैं। बात करें यहाँ पर इसके, देखिए दोनों ही ब्रेडेड है, ये देखिए। एंड यहाँ पर जो ब्रेडिंग है फ्लिक्स की आपके यहाँ पर मल्टी कलर मिलती है, आप देख सकते हैं, हल्का सा ग्रेइश ब्लैक में। बट यहाँ पे जो अमेजोन केबल आप देख सकते हैं, इसकी जो ब्रेडिंग है वो ज़्यादा रिजिड लग रही है देखने में। आप देख सकते हैं, सब थिकनेस वगैरह भी है। सोलिमो ब्रांड का जो केबल है वो हल्का सा ज़्यादा लगता है। एंड आपको फील में भी थोड़ा ही आपको टफ लगेगा फील करने में भी। बट यहाँ पर जो फ्लिक्स का है ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है। बात यहाँ पर फ्लिक्स की, तो यहाँ पर कंपनी ने मेंशन किया 2 एम्पियर का, तो इसमें आप अराउंड 2 एम्पियर तक की फास्ट चार्जिंग वगैरह कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर सैमसंग का चार्जर है, ये देखिए 250 वाट चार्जर है। मेरे पास सैमसंग का फ़ोन है, तो आपको मैं चार्ज करके दिखाऊंगा कि इसमें सैमसंग का 15 वाट तक का फास्ट चार्जिंग वाला सपोर्ट करता है कि नहीं। एंड दोनों के अंदर आपको मिलता है डेटा ट्रांसफरिंग 480 Mbps का, तो हम दोनों टेस्टिंग वाला करेंगे। एंड यहाँ पे देख सकते हैं फास्ट चार्जिंग हो रही है। एंड यहाँ पर देखिए हमारा फ्लिक्स का केबल है, एंड इससे भी आप 15 वाट तक की फास्ट चार्जिंग वगैरह कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड बात करें दोनों की प्राइसिंग और यहाँ पर जो अमेजोन ब्रांड का सोलिमो वायर है इसको मैंने परचेस किया था 69 रुपीज़ में। एंड यहाँ पर जो फ्लिक्स है इसकी जो प्राइसिंग है अभी करंटली अमेजोन पे वो है 99 रुपीज़। थोड़ी सी प्राइसिंग वगैरह ज़्यादा है। एंड जो फ्लिक्स की क्वालिटी भी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो चलिए मैं आपको डेटा ट्रांसफर करके दिखाता हूँ दोनों के अंदर कितना टाइम लगता है फाइल वगैरह कॉपी करने में। यहाँ पर देखिए मेरे पास मूवी है जो कि है 1.59 GB की, अराउंड 1.6 GB की। तो इसको मैं चलिए अपने यहाँ पर फ़ोन में कॉपी करके दिखाता हूँ। एंड यहाँ पे 1.6 GB की फाइल कॉपी करने के लिए लगे हमें 1 मिनट एंड 13 सेकेंड। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर जो फ्लिक्स की जो डेटा ट्रांसफर की स्पीड हो रहा है वो ज़्यादा है एज कम्पेयर टू जो अमेजोन ब्रांड का केबल आता है। आप देख सकते हैं उसके अंदर लगे तो 1 मिनट एंड 13 सेकंड। एंड यहाँ पर जो फ्लिक्स का केबल है इसकी जो डेटा ट्रांसफर स्पीड ज़्यादा ही फास्ट है, इसमें लगे अराउंड 47 सेकंड्स। एंड बात करें मेरे ओपिनियन की, तो यहाँ पे आप दोनों ही केबल परचेस वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर जो अमेजोन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, यहाँ पर जो फ्लिक्स की है डेटा ट्रांसफर रेट ज़्यादा है। एंड मैं होप करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। एंड अगर आपको वीडियो पसंद हो लाइक करें, एंड ऐसे फ्यूचर में देखने के लिए चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो, स्टे कनेक्टेड।